तो दोस्तों अगर आपके पास एप्पल का एयरपॉड्स है या कोई भी ब्लूटूथ का ईयरबड्स है तो आप देखे होंगे कुछ दिन यूज करने के बाद उसमें बहुत सारे गंदगी जम जाता है जिसको हम प्रॉपरली क्लीन नहीं कर सकते। एंड आज के डेट में जैसे सभी के पास मोबाइल फोन है, कंप्यूटर का कीबोर्ड है, तो उसका भी पर्टिकुलर कुछ पॉइंट में ज्यादा गंदगी जो है जम जाता है, हम चाहे तो भी प्रॉपरली उसे क्लीन नहीं कर सकते। तो उसके लिए मैं आज एक बेस्ट सोल्यूशन लेके आया हूँ। हाय फ्रेंड्स, दिस इज विभू दत्ता फ्रॉम साहू टेक्नो गाइड। आज का ये वीडियो में हम रिव्यू एंड डेमो करने वाले हैं 5-in-1 क्लीनिंग किट का। अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। सो फ्रेंड, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, ये एक 5-in-1 क्लीनिंग टूल है जिसमें आप मल्टीपल डिवाइस को क्लीन कर सकते हैं। अगर आपके पास एप्पल का एयरपॉड्स है या आपके पास कोई भी ब्लूटूथ का ईयरबड्स है, नेक बैंड ईयरफोन है, तो उसको भी आप प्रॉपरली क्लीन कर सकते हैं। आपका मोबाइल फोन का पर्टिकुलर कुछ एरिया रहता है जो कि ज्यादा गंदा होता है, उसको भी क्लीन कर सकते हैं, या आपका कंप्यूटर का जो कीबोर्ड रहता है उसको भी प्रॉपरली क्लीन कर सकते हैं। तो ये क्लीनिंग टूल आपको ओनली 300 रुपीज में मिल जाता है। मीन्स 300 रुपीज में आप आपका लगभग सभी गैजेट्स को आराम से क्लीन कर सकते हैं। तो ये प्रोडक्ट आपको amazon.in में मिल जाता है। मैं ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में उसका बेस्ट परचेस लिंक दिया हूं, वहां पे जाके आप इसको परचेस कर सकते हैं। तो चलिए क्विकली करते हैं इसका अनबॉक्सिंग, रिव्यू एंड डेमो। तो फ्रेंड्स, क्लीनिंग किट ऐसे कुछ पाउच में आता है, तो मैं यहाँ पे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कंपनी की तरफ से पहले आपको एक बुकलेट मिलता है जो कि इसमें सब कुछ डिटेल्स मेंशन किया गया है, कंपनी का कौन कौन सा प्रोडक्ट है। तो इसको हम साइड कर देते हैं। तो ये है हमारा क्लीनिंग किट। जैसे आप देख सकते हैं ये ओनली एक ब्रश टाइप का है, एंड यहाँ पे जो ब्रश का सबसे ऊपर का हिस्सा जो है वो बहुत ही स्मूथ है, एंड जैसे ही नीचे नीचे जाता है थोड़ा हार्ड है। मीन्स आराम से आप इसमें ब्रश कर सकते हैं। तो यहाँ पे ही ये खत्म नहीं होता है, जैसे कि यहाँ पे और एक टूल दिया गया है, एंड इसको यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ, ये एक पार्ट है। उसके बाद इसको भी आप ओपन कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो ये जगह में आप देख सकते हैं एक पेन का नीब जैसा ही है, एंड ये जगह में एक छोटा सा कुशन दिया गया है। उसके बाद आप इसको भी बाहर निकाल सकते हैं, एंड यहाँ पे भी एक कुशन दिया गया है। तो टोटल किट में आपको इतना ही मिलता है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसको आप यूज कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी मेरे पास यहाँ पे 4 गैजेट्स है, जैसे कि ये कीबोर्ड है, ये एक नॉर्मल ईयरबड्स है, एंड ये एप्पल का एयरपॉड्स है, एंड यहाँ पे एक मोबाइल फोन है। तो ये क्लीनिंग किट में आप सभी डिवाइस को क्लीन कर सकते हैं। जैसे नॉर्मली मैं आपको बताना चाहता हूँ, सामने जो ब्रश रहता है, तो ये ब्रश से आप कोई भी डिवाइस को, ये चारों को भी इंक्लूडिंग करके कोई भी डिवाइस को आराम से क्लीन कर सकते हैं। अगर ओवरऑल ऊपर से आपको क्लीन करना है तो कोई भी डिवाइस को आप इसके मदद से क्लीन कर सकते हैं। तो ये हो गया ब्रश का पार्ट। तो सेकेंड यहाँ पे आता है और एक टूल। तो पहले शुरू करते हैं हमारा एप्पल का एयरपॉड से। जैसे कि एयरपॉड के ऊपर मैं कवर लगाया हूं, अगर आप कवर भी लगाए हैं तो जैसे ही आप ऊपर उठाएंगे तो ये कवर का चारों तरफ से आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे डस्ट वगैरह देखने के लिए मिलेगा। अगर ऐसे डस्ट आपको देखने के लिए मिलता है तो ये जगह में जो नीब दिया गया है, ये नीब की मदद से आप ये जगह से डस्ट वगैरह को निकाल सकते हैं। जैसे ये मेरा क्लीन है, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि ये जो गैप एरिया है, तो ये सब जगह में ज़्यादा गंदगी जम जाता है। तो कवर का ऊपर का जो भी गंदगी रहेगा ये नीब से आप यहाँ से क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो छोटा सा ब्रश है उसको भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आप इसका कवर को निकाल भी देते हैं, जैसे कि कभी कभार हमारा ये जो चार्जिंग पोर्ट का एरिया रहता है उसके सामने भी थोड़ा बहुत जो डस्ट है ये जम जाता है, तो उसको भी आप ऐसे नीब से थोड़ा निकाल सकते हैं। उसके बाद ये जो छोटा सा ब्रश रहता है उसको आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जो छोटा छोटा जगह रहता है उसमें बड़ा ब्रश जो है उसमें आराम से क्लीन नहीं हो पाता है। तो ये छोटा ब्रश को आप यहाँ पे ऐसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद और एक आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि नॉर्मली हमारा एयरपॉड्स में ये जगह में ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो ये जगह को भी आप ये नीब से ऐसे क्लीन कर सकते हैं। तो ये जगह से आपको नीब में ऐसे मूव करना है। उसके बाद ये जो छोटा ब्रश रहता है उसको यहाँ पे अगर आप ऐसे चला देते हैं तो यहाँ पे जितना भी गंदगी रहेगा वो निकल जाएगा। तो सेकंड रहता है ये जो चार्जिंग पोर्ट, तो इसको भी नीब से पहले आपको थोड़ा मूव कर देना है। उसके बाद ये जो छोटा ब्रश है इससे आप क्लीन कर सकते हैं।
एंड इसके नीचे जो रहता है एक ऐसे रहता है ब्रश, तो उसको आप ये जगह में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे एक होल है, चार्जिंग होल है, तो उसके अंदर अगर आपका कुछ भी गंदगी जाता है या डस्ट होता है तो उसको नॉर्मली आप क्लीन कर ही नहीं सकते, तो उसके लिए ये दिया गया है। तो इसको आप ऐसे मूव कर देंगे तो जो भी डस्ट वगैरह लगा होगा वो निकल जाएगा एंड इसके अंदर ये पूरा क्लीन हो जाएगा। तो सेकेंड, अगर आपके पास कोई भी एक ब्लूटूथ ईयरबड्स है तो उसका भी सेम यहाँ पे एक रहता है ईयर टिप्स, तो इसके अंदर भी देख सकते हैं थोड़ा बहुत गंदगी यहाँ पे दिख रहा है, तो उसको भी ये नीब के मदद से आप क्लीन कर सकते हैं। जैसे मैं पहले इसको यहाँ पे लगा देता हूँ, तो ये जगह में आप देख सकते हैं बहुत सारे गंदगी लगा है, तो उसको आप धीरे धीरे ऐसे निकाल सकते हैं। उसके बाद इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं क्लीन करने के लिए, या ये ईयर टिप्स को आप बाहर भी निकाल सकते हैं। अगर ये एरिया में भी कुछ आपका गंदगी है तो उसको ये नीब से आप क्लीन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे थोड़ा बहुत ये देख सकते हैं, यहाँ पे ये गंदा था तो इसको भी ऐसे क्लीन कर सकते हैं। तो ईयरबड्स का भी नीचे यहाँ पे चार्जिंग जो एरिया है उसको भी इसमें आप ऐसे क्लीन कर सकते हैं। तो मोबाइल में नॉर्मली जैसे कि अगर आपके पास कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन है या आईफोन है तो उसका कुछ पर्टिकुलर एरिया रहता है। जैसे कि हमारा ये जो स्पीकर सेक्शन है, तो ये जगह में बहुत सारे फ़ोन का यहाँ पे डस्ट जम जाता है, तो उसको भी आप यहाँ से ये नीब से धीरे धीरे क्लीन कर सकते हैं। एंड ये जो छोटा सा ब्रश है उसको भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड कोई कोई फ़ोन में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो चार्जिंग पोर्ट रहता है या हेडफोन जैक है, तो उसका भी एरिया जो यहाँ पे जो होल है उसमें भी गंदगी जमता है, तो उसको भी आप ये ब्रश से आराम से क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो नीब दिया गया है इसको ज़्यादा प्रेशर करके कोई भी डिवाइस में आपको क्लीन नहीं करना है। जैसे कि इसको ऊपर ऊपर से आपको थोड़ा थोड़ा जो डस्ट है उसको निकालना है। उसके बाद जो ब्रश दिया गया है वो ब्रश को आपको इस्तेमाल करना है। और लास्ट में मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि अगर आपके पास कीबोर्ड है तो कीबोर्ड को भी आप आराम से क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे और एक टूल का पार्ट दिया गया है, इसके थ्रू में आप कोई भी की को निकाल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक की निकाल के आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये की अभी बाहर निकल गया, तो ऐसे आप मैक्सिमम की को निकाल सकते हैं। उसके बाद इसके नीचे का जो एरिया रहता है उसमें डस्ट घुस जाता है, तो ये ब्रश के मदद से आप ऐसे इसको क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद सिंपल आप आपका कीबोर्ड का जो की रहता है उसको यहाँ पे ऐसे लगा सकते हैं। अगर नॉर्मल आपका लैपटॉप का भी कीबोर्ड रहेगा तो भी ये ब्रश के मदद से आप इसको क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि ये ब्रश जो रहता है जैसे मैं आपको बताया था ये नायलॉन का ब्रश है। ऊपर के हिस्सा इसका बहुत ही स्मूथ है, नीचे नीचे थोड़ा हार्ड है। तो इसको अगर आप कोई भी कीबोर्ड के ऊपर चलाते हैं, जैसे आप यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हैं, कोई भी कीबोर्ड के ऊपर चलाते हैं तो कीबोर्ड का नीचे के हिस्से तक ये टच होता है, तो ये कीबोर्ड का अंदर का कोई भी डस्ट रहेगा तो उसको ये आराम से क्लीन कर देता है। तो फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको ये क्लीनिंग टूल का डिटेल्स दिखाया, तो ये एक ही 5-in-1 क्लीनिंग टूल के माध्यम से आप आपका डेली लाइफ में जो गैजेट्स यूज करते हैं उसको आप क्लीन कर सकते हैं। जैसे आपके पास अगर एयरपॉड्स है या कोई भी ब्लूटूथ ईयरबड्स है या कोई भी वायरलाइन ईयरफोन्स है, तो उसको भी आप इसमें आराम से क्लीन कर सकते हैं। ये एक ही टूल है जो कि 300 रुपीज का है, बट ये मल्टीपर्पज काम में आता है। तो फ्रेंड्स, टाइम आ गया है अभी हमारा प्रीवियस गिव अवे का रिजल्ट अनाउंस करने के लिए। तो मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जो कमेंट्स है वहां से हमारा लकी विनर को रैंडमली चूज करूंगा। तो यहाँ पे और एक बात आपको बताना चाहता हूं, अभी हमारा चैनल में हर महीने गिव अवे आने वाला है, तो आप उस पर पार्टिसिपेट कीजिए एंड आप भी बन सकते हैं हमारा लकी विनर। तो फ्रेंड्स, ये यूट्यूब कमेंट पिकर के मदद से हम हमारा लकी विनर चूज करेंगे। जैसे कि ये जगह में मैं वीडियो का URL डाल देता हूँ और नीचे गेट यूट्यूब कमेंट्स, तो टोटल हमारा 14 कमेंट्स आया है एंड ये जगह मैं स्टार्ट कर देता हूं, तो इमीडिएट हमारा जो लकी विनर है उनका नाम आ जाएगा। तो हमारा जो लकी विनर है वो है मुजम्मिल राहिद। तो आपको मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं, आप है हमारा लकी विनर। एंड आपका यहाँ पे जो आईडी है उसको भी एक बार चेक कर लेते हैं। जैसे कि अबाउट में आपका यहाँ पे मेल आईडी मेंशन नहीं है, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप वीडियो में जो भी कमेंट किए थे उसके नीचे आपका ईमेल आईडी आपको रिकमेंट करना है और सेम ईमेल आईडी से आपको एक मेल भेजना है sautechnoguide@gmail.com में, एंड आपका फुल एड्रेस एंड आपका मोबाइल नंबर आपको मेल में मेंशन करना है। तो बहुत जल्दी आपका गिफ्ट आप तक पहुंच जाएगा। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा
अभी आप हमको फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं। तो हमारा सोशल मीडिया का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ऐसे ही देखते रहे हमारा चैनल। टिल देन स्टे ट्यून्ड।